हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे। और यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ आपका आरआरबी एनटीपीसी एग्ज़ाम के बारे में। यहाँ पे मेन फोकस हम लोग करेंगे टाइपिंग टेस्ट के बारे में, है ना। आपका जो है सो बहुत सारा वैकेंसी ऐसा है जिसमें जब आप CBT 2 दोगे उसके बाद आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। स्टेशन मास्टर का जो पोस्ट है उसमें आपका साइको टेस्ट है और बहुत सारा पोस्ट आपका ऐसा है जिसमें आपका टाइपिंग टेस्ट है। और ये दोनों जो है ना, ये काफ़ी ज़्यादा वाइटल रोल प्ले करता है आपके सिलेक्शन में। टाइपिंग टेस्ट आपका क्वालिफाइंग इन नेचर है। आपका कितना भी ज़्यादा अच्छा स्कोर क्यों ना आ जाए आपका CBT 2 में, अगर आप टाइपिंग टेस्ट पास नहीं करोगे तो आप टाइपिंग वाले पोस्ट से बाहर हो जाओगे। तो बहुत सारे स्टूडेंट का बहुत सारा तरह का कन्फ्यूजन है जो बार बार मुझे मैसेज करके पूछते हैं कि सर टाइपिंग टेस्ट किस पोस्ट पे है, क्या टाइपिंग टेस्ट सभी को देना ज़रूरी है, क्या टाइपिंग टेस्ट का मार्क्स ऐड होता है, क्या टाइपिंग टेस्ट में लोग फेल भी करते हैं, है ना। इसके अलावा बहुत सारा, जैसे कि हिंदी में दे सकते हैं या इंग्लिश में दे सकते हैं या दोनों लैंग्वेज में देना पड़ेगा, फॉन्ट कौन सा होगा, कितना WPM का स्पीड चाहिए, प्रैक्टिस कहाँ से करें। ऐसा आपके मन में अगर कोई भी क्वेश्चन है तो इस लेक्चर में आपको सभी सारा क्वेश्चन का आंसर आपको मिल जाएगा। मेरा नाम है अभिजीत कुमार, दिस इज माय क्वालिफिकेशन। चैनल पे अगर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन प्रेस कर लेना, खास करके तब तक के लिए जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए फाइनली। जब आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा फिर आप इस चैनल को अनसब्सक्राइब कर लेना, कोई इशू नहीं है। एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट, इस वेबसाइट को आपको विजिट करना है टाइपिंग टेस्ट प्रैक्टिस के लिए, www.unlimitededucation.in। अगर आप सभी का स्टेशन मास्टर का एग्ज़ाम है तो सिंपल सी बात है, आपका ये पेपर होने के बाद अगर आप 8 गुना में आ जाओगे तो आपको साइको टेस्ट देना पड़ेगा। और अनलिमिटेड एजुकेशन साइको का नंबर 1 प्लेटफॉर्म है ऑनलाइन प्रिपरेशन करवाने के मामले में। ओके, तो आप सभी लोग साइको टेस्ट का ये ग्रुप ज्वाइन कर लेना, आरआरबी एनटीपीसी साइको टेस्ट। लगभग 2500 स्टूडेंट अभी से इस ग्रुप को ज्वाइन किए हुए हैं। तो प्रिपरेशन 10 मई के बाद से करना, लेकिन इस ग्रुप को ज्वाइन कर लो ताकि आपको बाद में दिक्कत ना हो। सब कुछ पहले से पता रहेगा तो ठीक रहेगा। ओके, अब स्टार्ट करता हूँ एक एक करके। देखो यहाँ पे ये मैंने हाईलाइट किया हुआ है। तो आपका जो है सो ये जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट में आपका टाइपिंग टेस्ट होगा, 4319 यहाँ पे आपका सीट है। अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट में आपका टाइपिंग टेस्ट होगा, जूनियर टाइम कीपर में आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। इसके अलावा आपका यहाँ पे सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, जूनियर अकाउंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट और आपका सीनियर टाइम कीपर, ये सारे पोस्ट में आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। ओके, क्लियर है। चलो, इसके अलावा टाइपिंग टेस्ट के बारे में 2-4 पॉइंट अच्छे से बताता हूँ, ध्यान से सुनना, मिस्टेक नहीं होगा आपका। ये तो मैंने बता दिया कि सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, जूनियर अकाउंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट, सीनियर टाइम कीपर, जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट और अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट एंड जूनियर टाइम कीपर, ये सब पे आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। और एक चीज़ यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि आपका टाइपिंग टेस्ट जो है सो क्वालिफाइंग नेचर का है, तो इसको भी आप लोग ध्यान देना। ठीक है, क्लियर है। टाइपिंग स्किल टेस्ट इज ऑफ क्वालिफाइंग नेचर, तो ये आपको पता चला। अब यहाँ पे बात आता है कि आपका इंग्लिश या हिंदी या दोनों। तो देखो, आपको जो अच्छा लगता है आप वो करो। अगर आपको पहले से टाइपिंग आता है, आपने पहले टाइपिंग का प्रैक्टिस किया हुआ है, तो अगर आपने हिंदी में प्रैक्टिस किया हुआ है तो आप हिंदी में दो। अगर आपने इंग्लिश में प्रैक्टिस किया हुआ है तो आप इंग्लिश में दो। लेकिन अगर आप टाइपिंग का प्रैक्टिस कभी नहीं किए हो तो मेरा सजेशन होगा कि टाइपिंग का प्रैक्टिस इंग्लिश में करना, क्योंकि इंग्लिश में टाइपिंग काफ़ी आसान होता है। तो ये आपको समझ में आया। टाइपिंग जो है सो इंग्लिश के लिए आपको 30 वर्ड पर मिनट का चाहिए स्पीड, 30 WPM, ठीक है। और हिंदी के लिए आपका जो है सो 25 चाहिए WPM, इंग्लिश के लिए 30 का और हिंदी के लिए 25 का।
ओके। वहाँ पे जब टाइपिंग देने जाओगे तो वहाँ पे आपके सामने कंप्यूटर होगा, पर्सनल कंप्यूटर यहाँ पे लिखा हुआ है, वहाँ पे आपके सामने कंप्यूटर होगा जहाँ पे एक स्पेशल डिजाइन सॉफ्टवेयर होता है जहाँ आपका बैक स्पेस काम नहीं करेगा, ठीक है। बैक स्पेस आपका काम नहीं करेगा, इसको भी याद रखना। टाइपिंग में सबसे मेन चीज़ स्पेल करेक्शन जो होता है ना, जो आपका MS वर्ड में ग्रामेटिकल एरर के बारे में बता देता है, वो वहाँ पे आपका नहीं रहेगा। मतलब अगर आप गलत टाइप करोगे तो आपको वो ये नहीं बताएगा कि ये गलत है ना। MS वर्ड में देखना, वो आप अगर कुछ गलत वर्ड टाइप करोगे ना तो उसके नीचे अंडरलाइन करके रेड ग्रीन कुछ आ जाता है, तो ये आपका वहाँ पे नहीं होगा, है ना। मतलब जैसे करोगे वैसे आपका वो आएगा। तो ये सारा चीज़ आपको पता चला। हिंदी में जो है सो आपका कृति देव मंगल फॉन्ट आपका रहेगा, तो कृति देव में करो, मंगल में करो, कोई इशू नहीं है। लेकिन यहाँ पे मैं बात करूँगा इंग्लिश के बारे में, इंग्लिश के बारे में बात करूँगा क्योंकि इंग्लिश आसान है। 30 वर्ड PM का स्पीड चाहिए, कोई ज़्यादा नहीं है। अब बात करते हैं, ये सारा चीज़ आपको समझ में आ गया। टाइपिंग सिर्फ आपको पास करना है, इसका मार्क्स का कोई लेना देना आपके फाइनल सिलेक्शन से नहीं है। लेकिन याद रखना, टॉपर हो टाइपिंग में फेल करोगे कोई फ़ायदा नहीं आपके रिटन का, रिटन के स्कोर का। तो आपको क्या करना है, पास तो कम से कम करना है ना। तो आपको इतना प्रैक्टिस कर लेना है कि मैं टाइपिंग पास कर जाऊँ। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनका रिटन में काफ़ी अच्छा स्कोर होता है लेकिन वो टाइपिंग फेल कर जाते हैं। इस वजह से जिस एग्ज़ाम में टाइपिंग होता है, जिस एग्ज़ाम में साइको होता है, उसमें पीछे रैंक वाले बच्चों का भी आसानी से चांस होता है। समझ में आ रहा ना कहना क्या चाह रहा है। तो ये आपको पता चला कि हिंदी में कौन सा फॉन्ट, इंग्लिश में कितना WPM और आपका हिंदी में कितना WPM। अब आते हैं प्रैक्टिस। याद रखना, टाइपिंग टेस्ट इज ऑल अबाउट प्रैक्टिस। तो आपका प्रैक्टिस कहाँ से करना है, कैसे करना है, कितना करना है, सबसे मेन पॉइंट, ठीक है। तो देखो ध्यान से सुनना, टाइपिंग टेस्ट का प्रैक्टिस आप अपने लैपटॉप पे कीबोर्ड के साथ करना, लैपटॉप के कीबोर्ड पे मत करना। एक कीबोर्ड 150-200 का बाहर से खरीदना, लैपटॉप से या PC से या साइबर कैफे जहाँ भी आप करते हो, फ्रेंड वगैरह से लैपटॉप मांग के जहाँ आपको करना है कीबोर्ड पे करना। सिस्टम का लैपटॉप का जो कीबोर्ड होता है उस पर मत करना, है ना। कीबोर्ड एक 150-200 का खरीद लेना और उससे करना। बैक स्पेस, कोई कोई ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जहाँ पे बैक स्पेस डिजेबल किया हुआ रहता है, तो आप वहाँ पे प्रैक्टिस करना। या अगर बैक स्पेस डिजेबल किया हुआ नहीं है तो उस कीबोर्ड से बैक स्पेस का बटन को रिमूव कर देना और उसके बाद प्रैक्टिस करना। अब 2-4 इम्पोर्टेंट पॉइंट सुनो। बहुत सारा सॉफ्टवेयर है जो आपको टाइपिंग टेस्ट का फ्री में प्रैक्टिस करवाता है, जैसे कि सबसे फेमस है आपका टाइपिंग मास्टर। तो 2-4-5 सॉफ्टवेयर जब आप गूगल सर्च करोगे तो आपको मिल जाएगा जहाँ से आपको प्रैक्टिस करना है। तो प्रैक्टिस मीन्स व्हाट, आपको वो फंडा समझना है ना। स्टार्टिंग प्रिपरेशन बोल सकते हो, फाइनल प्रिपरेशन नहीं। टाइपिंग मास्टर के हेल्प से या कोई और फ्री वेबसाइट, फ्री सॉफ्टवेयर के हेल्प से आप फंडामेंटल प्रिपरेशन कर सकते हो, फाइनल प्रिपरेशन नहीं कर सकते हो। क्यों? क्योंकि उसमें बहुत सारा कुछ होता है। जैसे कि आप टाइप करते जाओगे तो वहाँ पे हाईलाइटेड वर्ड आपको दिखते जाएगा कि अभी आपको ये वर्ड टाइप करना है। अगर आप टाइप कर दिए, अगर वो सही है तो वो ग्रीन हो जाएगा, अगर वो गलत हो गया तो वो आपका रेड हो जाएगा, है ना। तो ये आपको फाइनल एग्जाम में नहीं है ना, यही तो समझना है। यहाँ पे आपको आदत बना हुआ है बैक स्पेस एनेबल करने का, डिजेबल करने का। हाइलाइटर से आपका वर्ड हाईलाइट होगा, वो आप देख रहे हो, सही हो रहा है तो ग्रीन हो रहा है वो आप देख रहे हो, गलत हो रहा है तो आपका रेड हो रहा है वो आप देख रहे हो, फिर एग्ज़ाम में मार खा जाओगे। तो आपको क्या करना है, जो भी फ्री सॉफ्टवेयर वगैरह है उसके हेल्प से पहले सीखना है कि फिंगर कैसे रखते हैं, आपका कौन सा फिंगर किस किस लेटर पे आपका जा सकता है ना, स्पीड कैसे आएगा, सारा प्रैक्टिस आपको करना है। जब आपको थोड़ा सा आ जाए, जब आपको ऐसा लगे कि अब आप सब कुछ जान गए हो, प्रैक्टिस कर रहे हो स्क्रीन को देख करके, उसके बाद आपको प्रैक्टिस करना है उस तरह से कि आपको फाइनल एग्जाम में हेल्प मिले, है ना। अब कैसे, तो मैं एक डेमो आपको हल्का सा दिखाता हूँ।
यहाँ पे जैसे कि आपका ये अनलिमिटेड एजुकेशन का वेबसाइट है, तो यहाँ पे ऑनलाइन साइको टेस्ट सीरीज है। यहाँ पे आप देख सकते हो, अगर आपका साइको एग्ज़ाम होगा, साइको टेस्ट का स्टेशन मास्टर का, तो आपको यहीं पे आना है। नंबर 1 ग्रुप इन ऑल ओवर इंडिया, है ना, नंबर 1 एजुकेशनल चैनल कह सकते हो, नंबर 1 टेलीग्राम ग्रुप कह सकते हो, नंबर 1 साइको टेस्ट सीरीज कह सकते हो। आपको जो समझना है समझो, आप यहीं पे आओगे। बेस्ट प्रिपरेशन अगर आपको करना है तो आरआरबी एनटीपीसी स्टेशन मास्टर साइको टेस्ट सीरीज के लिए, ठीक है। और यहाँ पे आरआरबी एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट प्रैक्टिस पे आपको आना है। टाइपिंग टेस्ट के लिए यहाँ पे ये सिर्फ बनाया गया है, अभी दिखा रहा हूँ आपको। यहाँ पे 100, 200, 300, 400 मुझे भी नहीं पता है कितना टेस्ट यहाँ पे मैं डालूँगा। काम कैसे करता है आपको ये दिखाता हूँ। यहाँ पे ये मार्क्स और क्वेश्चन से आपको कोई लेना देना नहीं है। आपको जो है सो वहाँ पे टाइम दिया जाएगा, तो आपको जो है सो 10 मिनट का या 15 मिनट का टाइपिंग टेस्ट होगा। एक बात और याद रखना, 8 गुना का सिलेक्शन होगा। अगर ऑलमोस्ट मान के चलो 11,000 के आसपास सीट है ना टाइपिंग पोस्ट का, तो लगभग 88 से 90,000 के बीच में बच्चे सेलेक्ट होंगे। अब सोचो, देंगे टाइपिंग 90,000 सिलेक्शन होगा, 10,000 11,000 का, तो टाइपिंग कितना वाइटल रोल प्ले करता है। तो यहाँ पे इस टेस्ट को जैसे स्टार्ट करते हैं, यहाँ पे इस तरह से आपका आएगा, यहाँ पे आपका नाम आएगा, यहाँ पे आपका टाइम आएगा, जो भी टाइम सेट रहेगा वो आएगा, और उसके बाद आप स्टार्ट टेस्ट करोगे। अब यहाँ पे इंग्लिश रहेगा, हिंदी नहीं रहेगा, मैं पहले बता दे रहा हूँ, इंग्लिश रहेगा। अब ये काम कैसे करता है वो दिखाता हूँ। जैसे आप टाइप करते हो, तो आप कैसे भी करके आप टाइप करना शुरू करते हो। जैसे देखो, मैं टाइप करता हूँ अनलिमिटेड एजुकेशन, तो ऐसे करके मैंने टाइप किया। अब यहाँ पे देखो टाइमर चल रहा है ना, यहाँ पे आपका टाइमर चल रहा है और आप टाइप कर रहे हो। अब आप टाइम आपका जब ख़त्म होगा तो ऑटोमेटिकली ये आपका सेव हो करके रिजल्ट आपको दिखा देगा। तो यहाँ पे मैं 10 मिनट वेट नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे सबमिट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देखो टेक अनदर टेस्ट और गो टू रिपोर्ट आया। तो यहाँ पे आपको इस तरह से रिजल्ट दिखा देगा कि आपका एरर परसेंटेज कितना है, किस स्पीड से आपने टाइप किया, आपका ग्रॉस स्पीड कितना है, आपका पार्शियल एरर कितना है ना, रॉन्ग, टोटल वर्ड, ग्रॉस स्पीड, नेट स्पीड, आपका यहाँ पे सब कुछ आपको अच्छे से दिखा देगा। तो ये सारा कुछ आपको समझ में आ गया। यहाँ पे जैसे मैंने एक 28 अप्रैल को दिया, एक 29 अप्रैल को दिया, तो सारा रिपोर्ट, अगर एक टेस्ट को मैं 10 अटैम्प्ट देता हूँ तो 10 बार दोगे तो 10 बार आपका रिपोर्ट आएगा अलग अलग। तो ग्रॉस स्पीड कितना है आपका, नेट स्पीड कितना है, एरर परसेंटेज कितना है, एक्यूरेसी कितना है, कितना टाइम लगा, सब कुछ आपको दिख जाएगा। अब एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट, सॉफ्टवेयर जो होता है ना टाइपिंग मास्टर वगैरह या जो भी फ्री में है वेबसाइट पे, उसका कंटेंट फिक्स होता है पूरे इंडिया, पूरे वर्ल्ड में। आप प्रैक्टिस करोगे, आप यहाँ पे क्या कर रहे हो, आप एनटीपीसी का साइको टेस्ट दोगे, तो आपको उस हिसाब से पैराग्राफ का प्रैक्टिस करना है। जैसे कि नेचर से रिलेटेड, प्राइम मिनिस्टर से रिलेटेड, रिलीजन से रिलेटेड, सेक्युलरिज्म से रिलेटेड, एग्ज़ाम से रिलेटेड, मोटिवेशन से रिलेटेड, है ना। इस तरह का आपका जो है 100, 200, 300 टॉपिक होगा। जैसे कैसे ऐसे आता है आपका यूपीएससी में या सीजीएल टायर 3 में लिखने के लिए, तो उस तरह से सेलेक्टेड लिस्ट, जैसे फॉरेस्ट, रिवर, फॉरेस्टेशन, है ना, आपका डिमोटिवेशन, आपका जो है डिमोनेटाइजेशन, पॉपुलेशन, पॉल्यूशन, है ना, पॉवर्टी, गरीबी, ये सब के बारे में आपका पैराग्राफ होगा। तो इस पे आपको प्रैक्टिस करना है। समझ में आ रहा ना क्या कहना क्या चाह रहा हूँ। तो ऐसे करके आपको करना है। चलो अब एक चीज़ और, यहाँ पे जब यहाँ पे स्टार्ट किए थे तो देखो कुछ नहीं आ रहा आपका। ऐसे आपको जो है सॉफ्टवेयर वगैरह में जैसे अनलिमिटेड एजुकेशन लिखे ना, और जैसे मैं लिखा इज, तो यहाँ पे आपको जो है सो हाइलाइटर से हाईलाइट किया हुआ आएगा सॉफ्टवेयर वगैरह में, तो आपको वो दिखेगा। लेकिन एग्ज़ाम में आपको हाइलाइटर काम नहीं करेगा, है ना। ऊपर से जो सही हुआ वो आपको ग्रीन हो जाएगा, जो गलत हुआ वो आपको रेड हो जाएगा। तो वो वहाँ पे तो फिर एग्ज़ाम में मार खा जाओगे। तो आपको जो है ना फाइनल एग्ज़ाम में जैसा होगा उस हिसाब से प्रैक्टिस करना है।
वहाँ पे देखो, यहाँ पे कोई ग्रामेटिकल एरर नहीं दिख रहा है, कोई मिस स्पेल्ट नहीं दिख रहा है, कोई हाइलाइटर नहीं दिख रहा है, कोई रेड ग्रीन ब्लू नहीं दिख रहा है, सिर्फ बैक स्पेस यहाँ पे काम कर रहा है। तो मैंने क्या बोला आपको, बैक स्पेस का बटन को जो है सो हटा देना। और आप लोग कमेंट करके बताना कि एक टेस्ट में मैं कितना अटेम्प्ट दूं, क्योंकि मैं पहले ही बोला ना, टाइपिंग टेस्ट इज ऑल अबाउट प्रैक्टिस। टाइपिंग टेस्ट में जितना प्रैक्टिस करोगे उतना अच्छा होगा, और जितना बार प्रैक्टिस करोगे आपका उतना स्पीड बढ़ेगा। तो एक अटेम्प्ट और 2 अटेम्प्ट दूंगा तो ये सही बात नहीं है ना। एक ही पैराग्राफ पे अगर 5 अटेम्प्ट दे दूँ, 10 अटेम्प्ट दे दूँ, तो आप उसको 10 बार टाइप करके देखोगे ना, तो उतना आपका प्रैक्टिस होगा, उतना आपका स्पीड बढ़ेगा। तो एक टेस्ट में कितना अटेम्प्ट दिया जाए ये कमेंट करना, और कम से कम कितना टेस्ट दिया जाए ये कमेंट करना, ठीक है, ताकि आपको प्रैक्टिस करना। और मैं जो है ना सो टेस्ट जो ऐड करूँगा वो थोड़ा सा सिस्टमेटिक वे में डालूँगा। जैसे कि टेस्ट 1 में कैसे आपका फिंगर प्रैक्टिस होगा, है ना, टेस्ट 2 में थोड़ा सा आपका कुछ सेलेक्टेड वर्ड का, टेस्ट 3 में कुछ सेलेक्टेड लाइन का, जैसे एक लाइन होता है जिसमें आपका पूरा का पूरा 26 लेटर कवर हो जाता है, तो सिर्फ वही डाल दूंगा। करते रहो उसी को 50 मिनट तक प्रैक्टिस, लेफ्ट राइट सारा फिंगर यूज, ठीक है। फिर अगले टेस्ट में आपका कोई पैराग्राफ, फिर उसके बाद वाले टेस्ट में लॉन्ग पैराग्राफ, किसी में 10 मिनट, किसी में 20 मिनट, किसी में 50 मिनट, किसी में 10 अटैम्प्ट, ताकि आप जो है ना सो इतना प्रैक्टिस मारो कि आपका हो जाए। और फाइनल एग्जाम में भी आपका ऐसा ही काम आएगा। लेफ्ट साइड में स्क्रीन रहेगा, राइट साइड में आपको टाइप करना होगा, या टॉप में आपका स्क्रीन रहेगा और बॉटम में आपको टाइप करना होगा। तो ये सारा था, और बाकी सब कुछ तो मैंने बता ही दिया कि 8 गुना का सिलेक्शन होगा। इंग्लिश में 30 WPM, हिंदी में आपका 25 WPM, हिंदी में आपका कृति देव मंगल फंट रहेगा। प्रैक्टिस अगर अभी तक कभी नहीं किए हो तो इंग्लिश में करना, इंग्लिश में आसान होता है। एरर परसेंटेज वगैरह सब कुछ आपको यहाँ पे दिया हुआ है। 5% एरर जो है सो आपका वो बर्दाश्त कर सकता है, तो उसका कोई इशू नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ मैंने टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड जितना भी क्वेरीज आप लोगों का था सबका आंसर अच्छे से कर दिया है और आप लोग समझ गए होंगे। अब अगर आपके मन में टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड एक भी क्वेश्चन बचता है ना, तो आप लोग कमेंट करना, मैं किसी और लेक्चर में उसका क्लियरिफिकेशन कर दूंगा। और आप सभी लोगों को अभी से बता दे रहा हूँ, इसको ध्यान रखना कि अनलिमिटेड एजुकेशन को ज्वाइन करना है, आपका स्टेशन मास्टर साइको टेस्ट लेना हो या टाइपिंग टेस्ट प्रैक्टिस करना हो, इससे रिलेटेड, और इस टेलीग्राम ग्रुप में तो बाबू लोग जिसको रहना है रहो, है ना। अभी से 2500 बच्चे यहाँ पे हो चुके हैं। उम्मीद करता हूँ सबको सब कुछ समझ में आ गया होगा। तब तक आप लोग अच्छे से रहो, मन से एग्जाम का तैयारी करो। बाय, थैंक यू।